بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق اجمعين وباعث الانبياء والمرسلين الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على خاتم النبيين وسيد المرسلين والشفيع المذنبين الرسول المؤيد والنبي الممجد المصطفى الأمجد أبي القاسم محمد separate till they come to the Hawd of Kawthar on the Day of Judgment. And I mentioned in the first night that when you look at the Quran, you look at the Ahlul Bayt, you look at the Quran, you look at the Ahlul Bayt, they're two sides of the coin. So what the Quran says, verbally in terms of words, you see the Ahlul Bayt acting upon it. And what you see Ahlul Bayt acting upon it is attested by the Quran. And tonight and tomorrow, these two letters, we discussed about the wilayat. We understood what the wilayat of the Ahlul Bayt is. We understood the domain, we understood the scope, we understood the sphere, we understood the domain of where this entire wilayat of the Ahlul Bayt works. Two lectures dedicated for that. Having understood that, we now need to go and understand the real concept, the meaning of Tarikun Fikum Uttaqlain. One side Quran, one side the Ahlul Bayt. And this will only come when you analyze certain aspects of the Quran,
analyze certain aspects of the animal bait and then see, then you will see there's an absolute match. There is no mismatch. Whether what the Quran says, what the Ahlul Bayt does, what the Quran says, what the Ahlul Bayt does, it's all similar, it's all congruent, they all in immense sync with each other. And so this is what I want to take you forward. One aspect of the Quran, Quran keeps telling us something. And then you will see how the Ahlul Bayt follow it to the T. And I want to pick up today with, it's always been my intention that whenever we pick up a topic, it has to be in such a way that when you go back home, you have something which is referred to as food for thought. There has to be some food when you go back in your cars, you sit and discuss with your wife, you sit and discuss with your children, have you understood something? So that the moment you leave out from here, there is something that you take that is of practical benefit, either in terms of intelligence or knowledge, or in terms of an individual's actions in this life. And this has always been, this lafazi can go on, oratory can go on, bahwa can go on. Nobody wants bahwa. What is important is that in these 12 days that I'm there, I leave something behind that will help you. Otherwise, bahwa you can get anywhere. You do lafazi, you can get anywhere. But Majlis Hussain is not the occasion for lafazi. Majlis Hussain is not the occasion for oratory. Majlis Hussain is to understand things about our religion, implement it in our life so that our akhirah becomes successful. In order to understand this, I want to take you to an incident that takes place at the time of the Holy Prophet. And then I will tell you how things begin to move. This incident narrated in the Quran in Surah Jumu'ah. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَحْوًا إِنْ فَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ النَّحْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرٌ رَازِقٌ. These are those two verses of Surah Jumu'ah. Now Surah Jumu'ah. Surah Jumu'ah is a very important surah in the sense that let aside the day of Jumu'ah. Surah Jumu'ah has a lot of benefits. If you don't want to go right now, what I want to say is that this surah talks about an incident that took place or used to take place at the time when the Holy Prophet had migrated from Makkah to Medina. In Medina, he started this namaz of Jumu'ah. This movement and style of namaz of Jumu'ah is an interesting history which I will just pass on and mention. But before I go, that this day of Jumu'ah is very important. There are a lot of amal that are there in the day of Jumu'ah. See, sometimes things click, so we just want to mention it. It won't take time, but it will kill the person's life now. What I'm going to say might not take more than 2 to 3 minutes, but it can change the person's life. On the day of Jumu'ah, there are a lot of mustahabat. There are a lot of mustahabat, mustahab to fast, mustahab to recite Yasin, mustahab to recite Salawat. One of the mustahabat is the ghusl of Jumu'ah. Because Jumu'ah hai kare ko sunte jaye. One of the mustahabat of the day of Jumu'ah is ghusl of Jumu'ah. See, again, the familiarity breeds content keeps hitting. And sometimes you get frustrated that something of such importance is taken so nonchalantly by the people. It's taken so lackadaisically by the people. It's taken so simply by the people. Aap kisi se kahenge namaz Jumu'ah ke liye jab ja rahe to Jumu'ah ka ghusl haan kar lenge, kar liya, nahi kare, kar lenge baad mein, bhool gaye. It's not regarded as important. But I will tell you, this ghusl Jumu'ah that is there has two benefits. Has two benefits. The benefits are of such, it will leave you astounded on, and I can give you resources. I never talk anything without resources. All references available, those who want to come and ask me. But this namaz, this ghusl Jumu'ah has the potential to change and violate and change and violate the laws of nature. Ghusl Jumu'ah, when you go into the washroom, into the bathroom to take a shower with the ghusl, with the niyat of ghusl, I am doing ghusl of Jumu'ah on the day of Jumu'ah, qurbatan ilallah. Means this ghusl has the power to change the physical laws of nature. You know why? Because you've got a tradition from the Masoom. Masoom says an individual who persists every week in doing ghusl Jumu'ah. See, one of the things that Islam tells us is things that take place after death. And this is what something concerns all of us. We are very fearful of death. When you talk about somebody dying, you don't like it. But this is a reality. It is one reality that you cannot deny. One of the problems that you and me keep hearing is that once you go into the grave, a lot of punishments, whatever, long discussion.
Each of this can happen, but just to discuss. One of the things that takes place is the insan ki jism jo hai wo mutalashi ho jati, begins to rot, begins to decay. So the insects come, the metabolic activity state, the body begins to, the metabolic activity stop, the corruption takes place, the decapitation takes place of the cells, as a result of it, the body begins to rot. When the body begins to rot, insects come, bacteria come, viruses come, the body slowly eaten away. Within a matter of few years, the skin goes and the flesh goes. Within a matter of decades or a couple of decades, the bones become brittle. After 30, 40, 50 years, depending upon the condition of the soil, nothing remains. When nothing remains, then it is dug up and another body is put in place. This Ghusl-e-Tumah has the ability to break the laws of nature. Riwayats say an individual adheres to performing the Ghusl-e-Tumah every week for his entire life, his body in the grave will not be eaten by insects. So if I have been accustomed to doing Ghusl-e-Tumah for the rest of my life, when I die after 500 years, if you open my grave, my body will continue to remain in the same way as the Shuhada's body continued to remain. Breaking the laws of nature. Why? What it does, I don't ask me. I am just but a messenger who is passing on the message of the Ahlul Bayt to you. I have access to certain resources which I refer to. Masoom says, Ghusl-e-Tumah can keep a person's body protected. God says, this man has been doing Ghusl-e-Tumah. I make his body haram upon the insects of the Kaaba. This is on. I tell this is. But let's move forward. This Namaz-e-Tumah, for which this verse was revealed, because we want to compare the Quran and the Ahlul Bayt. You know what happened when the Prophet, when he started the first Ghusl and Namaz al Jumah? The first Namaz al Jumah was started when the Prophet migrated, Hijrat unhone jo ikhtiyar ki, from Makkah to Medina. He leaves Makkah on the 1st of Rabiul Awwal, reaches Medina on the 12th of Rabiul Awwal, not the city of Medina, on the periphery of Medina, on the outskirts of Medina, in the Hawashi of Medina. 12 days on. Hussein, when he went from Medina to Makkah, on the 28th of Rajab, he enters into the 3rd of Shaban, 5 days. Hussein with his entire kafla, when he leaves Medina, it is the 28th of Rajab. He enters Makkah on the 3rd of Shaban, 5 days. The Prophet, when he does his migration, takes 12 days. Why? It's a history. Forget about it. Don't even bother asking. Otherwise, we're going down the wrong track. 12 days. And the 12th of Rabiul Awwal, which was a Doshanba, on Monday, he enters into a region on the periphery. The first thing he does is, he doesn't enter straight into the city of Medina. On the outskirts of Medina, he's stationed. He lives there, he stays there for 4 days. Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday. Reaches there the time of Dhuhr on Monday, on the outskirts. And lays the foundation of the first mosque that was built by the Prophet. The first mosque that was built by the Prophet was not Masjid al-Nabiyya. Don't be under the misunderstanding. Masjid al-Nabi was not the first mosque. Masjid al-Quba was the first mosque. When he comes to a place called Quba, he stays there before on the outskirts of the periphery of the city of Medina. He builds a mosque by the name of Masjid al-Quba. This Masjid al-Quba was the first mosque built by the Prophet in Medina. He lives there for 4 days. He sets up the foundation. He lays the foundation when it is about to be coming up. Now on a Friday, he enters into Medina. When he enters into Medina, that is the time he offers the first Salatul Jumu'ah in Medina city under his imamat, and then the entire process starts. When this process starts, people begin to grow, people begin to join, people begin, years pass. Till this verse is revealed, وَإِذَا رَأَوْ تِجَارَةً أَوْ لَحْوًا إِنْ فَضُّمِ حَوْلِكَ. In one occasion, in a certain phase of time, you see, Medina also served as a conduit for the kafla that would come from Sham, from Yemen, from various regions to come to Makkah. So these kafla would bring new goods, would bring cheap goods to be sold. One of these caravan leaders and traders and businessmen was a person by the name of Dahiya. He would bring his kafla with merchandise which were very nice, very cheap, very attractive. One of the ways he would announce his arrival was that he had few people along with him who would start playing the drums, and the other sorts of musical instruments. Lahwan, Quran says. When these were sounds would be heard by the people, they would come out of their houses. Oh, the kafla of Dahiya has come. The caravan of Dahiya has come. He must have got good deal, good goods to sell. So let us go and purchase it. They would all rush out.
One day, the kafla entered on the day of Friday, where the Prophet was standing inside the mosque and leading the prayers for Juma. The khutbah was going on. At that time, Dahiya entered with his bands and with his musical instruments, starts playing the band. The Prophet is in the process of giving his khutbah. He is giving his khutbah, that person starts giving his own khutbah. The people from the mosque all rise up. Riwayat say everybody go except 13 people. 13 people remain. As soon as this happened, the verses come. So these people were إِذَا رَأَوْ تِجَارَةً أَوْ لَحْوًا. When they see trade and merchandise coming, and when they hear the drum beats, in فَدْبُوا إِلَيْهَا, they run towards it. وَتَرَكُوكَ قَائِمًا, and they leave you standing. You are standing, you are giving the khutbah, you are leading the prayers right now, and they leave you because of the musical instruments, lahav and tijarat, the goods, and they leave you. Then the Quran tells us, O Prophet, tell them, address them and advise them, قُلْ مَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرٌ رَازِقِينَ. Place your trust in who is the best of the sustainer, because what is there with God is better than what you see in the world. Understood? This is what Quran says. Quran says, listen, when you have a dichotomy, when you are caught at a crossroad, at a fork, where one side there is dunya, one side there is akhirah, and you have to select both, one of them at that point of time, merchandise from Sham or the khutbah of the Holy Prophet, Allah says, leave what is there of this world, go to the akhirah, because what is there with God is better than what you will see in this world. This is the training that the Quran gives. Let us see what the Ahlul Bayt, inni tarikum fikum al-thaqalain. We need to see what the Ahlul Bayt does. There's a reason why I'm taking this up. One day the Holy Prophet, as per his schedule, he had taken some animals, slaughtered them, qurbani ho gayi, all the meat was collected. When all the meat was collected, the ashab who had helped with them were together. I said, Ya Rasulullah, what do we do with this meat? قُلْ مَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهِ. Understand now what that verse says. What is there with God is better than what you have got over here. He says, go and start distributing it. So all the fuqara were called, all the poor people were called, this meat, huge pile. All of them started being distributed. When everything was given to the poor people, to the ashab, what remained with the Holy Prophet was a handful of little, few pieces of meat with little haddi and little bones. When this was remaining and left with the Prophet, some of the companions came and said, Ya Rasulullah, you have given up majority of the meat and you've kept with yourself only a small piece, few pieces of meat and a small quantity of meat. The Prophet turns around and says, no, on the contrary, I have kept for myself a huge quantity and given away a small quantity. So the ashab said, but we are seeing in your hands very small quantities. What you have given is a large quantity. He says, you don't understand. The Quran says, وَمَا عِنْدَكُمْ تَنْفَدْ وَمَا عِنْدَ اللَّهِ بَعْدْ. Whatever you retain for yourself will be only effective for you in this world. What you give in the way of God remains with God up to the day of judgment. I have kept a little bit for myself, which I am going to lose in this world. What I have protected is a huge amount of meat, which I have given to the people. You understand what this means? What Islam is saying, what Quran is saying, listen, what you have got in this world in your hands is going to, this is what Quran says, وَمَا عِنْدَكُمْ تَنْفَدْ. Whatever is there with you is going to get lost. You're going to live in this world for 60 years, for 70 years, 80 years, that's how it's going to count. وَمَا عِنْدَ اللَّهِ بَعْدْ. Whatever is going to remain, جو بھی خدا کے پاس آپ نے پہنچایا ہے وہ باقی رہنے والا ہے, قیامت تک باقی رہنے والا ہے, ابد باقی رہنے والا ہے. The reason is that when things are with man is funny, but when things are with God, he's azali and abadi, he's always going to last. So whatever you give to God is going to continue to remain forever and ever. The reason I have to thank the management committee for giving me this opportunity to bring this up, because I had to bring it up and I was looking for an opportune time. You heard what was said. You heard what was there. These things are very close to my heart. Irrespective of whichever part of the world, 4 days, 5 days, 6 days, I'm going to go. But these things help out, huh? These things really help out. This aspect of setting up centers. Before I came over here 3 months ago, a center got established in Peterborough where I come from.
And there was this concept that people were saying, bhai abhi itne sare to center hai, falan center hai, do teen teen center hai, aap ek center leke kya kariyega? That is 400,000 pounds. They bought it off a small community over there. In addition, kya kariyega, kya kariyega? I personally am witness to this fact. 1992 in London, when I was there, 1992, there were hardly 3 or 4 centers. There were hardly 3 or 4 centers. Today it is 2017. I can tell you, in London city itself, not less than 16 places where you can have the Majlis of Hussain at one time. All of them packed to capacity like this. All of them packed to capacity like this. You know, what is this? This is Majlis of Hussain. ये बरकत है हुसैन है कि जहां जहां हुसैनी नाम लिया जाएगा वो जगह बुक हो जाएगी. आप नहीं समझ सकेंगे कैसे हो मगर हो जाती. इसी वजह से ये सब लोग अभी आपने प्रेजेंटेशन किया, वो सब जो कैलकुलेशन है ये है वो छोड़िए. द फैक्ट दैट कुरान कहता है कि देखिए जो तुम अपने पास रखोगे ना वो फना होने वाला, या तुम लोगे या अपने वारसी के लिए रखोगे, कुछ दूसरा ये नहीं जाने वाला. जो खुदा के पास आप अगर के पहुंचा दिया गुमा इन बल्लाहिबा वो बाकी रहने वाला हर वो चीज. इसलिए मैं खुद, और ये किसी से साजिश का बात नहीं हुई है, ये खुद बेजाद खुद myself, I feel this is an important project because I can see, I have seen it that in 20 years what happens. I can see what will happen in 20 years. I have gone to that place, it's a small place. I personally feel very strongly about such initiative. So before I come, see, कहाँ है वो? शाह साहब किधर है? शाह साहब मेरे तरफ से माय ओकेशन माय बिहाफ यू डन एन एक्सेलेंट जॉब. नियत इंशाल्लाह जो खुलूस रहे तो जो है मरा आपको मदद करेंगे फ्रॉम द मेंबर जस्ट फॉर दैट, नॉट बिकॉज ऑफ मी बिकॉज ऑफ दिस मेंबर इन सपोर्ट टू योर एफर्ट फ्रॉम माय साइड $200 आई एम प्लेजिंग नाउ. आप ये शैतान बहुत बुरी चीज आ रहा ये अगर एक दिन की मोहलत देंगे ना तो मेरा जो है वो जहन तब्दील कर देगा. रात की आधी वक्त की बात, आधी रात की बात, दरवाजा कोई खटखटा, अगर बस सुनिएगा,
सुनिएगा इसको, दरवाजा कोई खटखटाना, दरवाजा खटखटाया, खोला। अब पुरानी जमाने की जो है वो हैलोजन लाइट्स और स्ट्रीट लाइट्स ना होती थी, बस एक जो है वो मशाल जलती थी, मशाल जलते था और जो है वो उसी से अतराफ जो है वो जगह जो है वो मुनव्वर होती थी, हाली बहुत हल्की हल्की लाइट। आधी रात का वक्त दरवाजा खोल के देखा, दाएं देखा बाएं देखा, कोई नजर नहीं आया। जब मसाला बंद करने जा रहे थे कि सामने से किसी ने जो है सलाम किया। अब देखिए गली के सामने की तरफ, सामने वाली फुटपाथ पर देख रहे कि कोई जो है वो एक सिलहट नजर आता है, एक परछाया साया नजर आता है, नजर नहीं आता कौन है। कहते कि तुमने दरवाजा खटखटाया? कहते हाँ हमने खटखटाया। कहते मसाला क्या है, क्या खिदमत कर सकता हूँ? कहते खिदमत करने की, खिदमत लेने नहीं आया, तुम्हें एक बात बताने आया। सुनिएगा, कहते एक बात बताने आया, रात के 12 बजे का वक्त, तुम मुझे कुछ बात बताना, क्या मसला है? कहते सवेरे जो है तुमने जो वो जहरा की जो है बेटी के साथ जो रफ्तार किया, कहते हाँ उससे क्या तुम्हारा रब है? कहते रब की बात छोड़ो, मेरी बात सुनो। कहते वो हमारी बेटी में से है, वो हमारी बेटी में से है और हम खूब उनका इंतजाम कर सकते हैं, हम खूब उनकी देखभाल कर सकते हैं, हमारे पास इतने कुदरत है कि शहनशाह और उसकी जो है शहजादी बना के रखे, मगर हम तुम्हें मौका देते हैं कि थोड़ा काम कर लो तो तुम्हारी आखिरत सवर है। हम इनका ध्यान रख सकते हैं, ख्याल रख सकते हैं, बच्ची रख सकते हैं, पूरी कायनात हमारे हाथ में, मगर हम तुम्हें मौका देते हैं, कुछ करो तो तुम्हारी आखिरत सवर है। Now this is the principle we need to follow. Wherever little we can do, make sure ma indallahi ba. Khuda ke baad jo rehta hai wo baaki rehta hai. Magar masla ye hai, dekhiye kis tarah Quran kehta hai. Dekho duniya mein kisi ko zyada na do, nahi kehta na karo. Lo, magar jab conflict ho duniya aur aakhirat mein, tarjeeh aakhirat ko do. Ye to masla ho gaya, magar do comparison mujhe karna hai. Dekhiye Quran ki ek ayat hai. Dekhiye comparison ahle bayt Quran ke darmiyan. हमें जानना है ना, रसूल खुदा ने कहा इन्नी तारिकुन फीकुम मुत्तकीन। कुरान के सिलसिले में एक खुसूसियत जो कुरान खुद बयान करता है, यानी अल्लाह खुद कुरान में कुरान के सिलसिले में बयान करता है, कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुन मुबीन। खुदा जो है कुरान को नूर के उनवान से मौरफी करता हुआ नजर आता है। ही टॉकिंग अबाउट द कुरान एज अ मींस, एज अ मेजर ऑफ लाइट, इट्स नूर, इट्स लाइट। Remember when we talked about in min shay'in illa yusabbihu Allah bihamdih, there is no thing in this world except it is doing tasbih of God. Walakin antum la tafqahoon, you, Quran is saying, you don't understand, I don't understand, but they do it. Allah matabatabai understand, Ayatullah behdad understand, we don't understand, probably you may be understanding, I don't understand. So there are realities that exist that probably we don't understand. Quran's noor is one such thing. Remember when we talked about لَوْ أَنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتُهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ ذِكْرِ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. If we were to reveal this Quran upon mountains, the mountains would crumble. ये वही भूतों के नूरानी की बात हो रही है. और इसी वजह से you find the Holy Prophet. You find the Holy Prophet, खुदा का रसूल जो है कहता हुआ नजर आता है, नव्वरु बुयूतकुम बितिलावतिल कुरान, अपने घरों को जो है वो मुनव्वर करो कुरान की तिलावत करके. ना कि ये मजाजी बात नहीं है, ये हकीकी बात है कि जिस घर में कुरान की तिलावत हो ना, वो घर वो है मुनव्वर होता है. रसूल की खुद की हदीस है. कहते तुम समझते क्या हो कुरान क्या चीज है, तुम समझते क्या हो कुरान का क्या चीज है? कि अगर कुरान को खुदावंदे मुताल कुरान मजीद ने कहा है कि ये मेरी किताब नूर है, आपको लगता है मजाजी बात है? तो जिस घर में कुरान की तिलावत हो वो घर आसमानों में रहने वालों के लिए इस तरह मुतदअले, इस तरह जो है वो नूरानी होता है, जिस तरह जो है दुनिया में लोगों रहने वालों के लिए सितारेगान किस तरह मुनव्वर नजर आते हैं, इसी तरह जिस घर में कुरान होता हो वो घर मुनव्वर हो जाता है. ये मजाजी बात नहीं, ये जाहिरी बात नहीं है, ये जो बातनी बात है कुरान की, बातनी कैफियत है कुरान की, बातनी सिफत है कुरान की, कि इंसान जब पढ़ता है तो उसे नजर नहीं आता कि हमारे चेहरों पर, हमारे आंखों पर पर्दा लगा हुआ है, मगर जो अहले बसीरत है वो देख सकते हैं कि जो है वो कुरान से नूर निकल रहा है. मलाइका देख सकते हैं, अरे ये घर जो है ये नूरानी हो गया, ये रेडिएंट हो गया, ये इल्यूमिनेटेड हो गया, यानी इसमें इस घर में जो है कुरान की तिलावत हो रही है.
मगर ये वाकया आपको लगता है कि घर मजाजी हो सकता है ना, ये आपको देखा वाकया तो नहीं है, मगर आपने काजी में करबलाई का वाकया सुना है। काजी में करबलाई तकरीबन 137 साल 130 साल पहले जो है विलादत हुई। एक 20 साल इंसान ईरान के अराक नाम के जो है शहर के बाजू में, करीब में कोई एक रूस्ता है, एक गांव है, उसमें एक 20 साल यानी आप सोचिए कबीसा जो है कंप्लीटली अनस्कूल्ड कबीसा इलिटरेट, यानी गांव वाले एकदम शरीर उसके पेशावासी करता है। एक मरतबा उसने जो है अभी वाकया सुनिए कहां तक पहुंचता है काजिम करबलाई, कुरान के सिलसिले में सुनिए, कुरान नूर है ना, सुनिए ये काजिम करबलाई के सिलसिले में कहां जाता है। ये काजिम करबलाई इस स्कूल में नहीं गया, किसी मदरसे में नहीं गया, किसी उस्ताद के सामने नहीं बैठा, मगर एक मरतबा ऐसा वाकया हुआ कि हाफिज अकुल कुरान हो गए। आप उसको अरहम से वन्नास पढ़ो तो पढ़ के दिखाएंगे, वन्नास से अरहम तक पढ़ो तो पढ़ के दिखाएंगे। मराजे कराम किसी के फील्ड में कोई था साहेब मसरा, मैं उसके साथ काम कर रहा। एक मरतबा मेरे जो है वो गांव में एक मुबल्लिग आया और मुबल्लिग का जिक्र हुआ ज़कात के सिलसिले में। ज़कात निकालना जरूरी है, गंदू है, ये है, चावल है, अगर तो ज़कात ना निकाला तो मान नजीस है, वो मान से इंसान अगर इबादत करे बातें निर्धारित पे गए बातें चार पे गए बातें फलान फलान कर दी की बातें हुई। अब ये बात जो है ये कर काजी ने कर बताया कि दिल में बात बैठ गई, दिल नशीन हो गई। एक मरतबा अपने मालिक से जाके कहता कि देखिए मैं जानता हूं कि तुम ज़कात नहीं देते, या तुम ज़कात दो तो मैं तुम्हारे पास काम नहीं कर सकता, हराम गिर्ज हराम रोजी हराम जो है वो मजा में मेरे पेट में नहीं डाल सकता। तो काम करके जो है मैं दोपहर को घर आ रहा, घर आ रहा था तो एक जगह जिसको कहते हैं हफ्ता तो ईरान गए हैं, एक ज़ियारत का इमाम साहब की ज़ियारत है, एक बीबी मासूमा है वो तो जो है सरदेशमा है ज़ियारत इमाम, मगर जो है उनके अतराफ जो है वो जाहिर वो कहते हैं ना कि अतराफ की ज़ियारत, उसमें एक ज़ियारत था जिसमें कुछ इमाम साहब है, इसमें हफ्ता तो दंद है 72 लोग वहां जो है वो शहीद किए, वहां जो है वो ज़ियारत का है। कहते बस वो हफ्ता तो दंद के मजार के पास गुजरा, मैं वहां जो थोड़ी देर बैठ गया, बैठना था थोड़ी आंख लगी कि एक मतलब मैंने देखा दो खूबसूरत नौजवान जो है मेरे पास आए। कहते काजिम क्या कर रहे हो? कहते थका बस घर पे जाने के लिए इंतजार कर रहा हूँ थोड़ी देर आज से इस्तराहत करूँ। कहते चलो जो है ज़ियारत करो। कहते चलो ज़ियारत करो। कहते तीनों निकले ज़ियारत करने लगे। कहते मुझे तो पढ़ना नहीं आता था तो मैं तो बस खड़ा था जरी को पकड़े हो, ये तो ज़ियारत पढ़ रहे मुझे समझ में नहीं आ रहा था क्या पढ़। एक मतलब उनकी ज़ियारत हुई तो एक जो है मेरे कंधे पर हाथ रखा, काजिम ऊपर देखो, तो ऊपर देखो क्या, अब सक के ऊपर जरी के ऊपर जो सक था गुंबद था, गुंबद पे कुछ जो है वो आयत लिखी हुई थी। कहते ऊपर देखो वो आयत को पढ़ो। एक मतलब काजिम ऊपर देखते हैं और कहते हैं फिर उनके सामने देखते बोलते मैं नहीं पढ़ सकता, मैं भी सवाल हूं, मैं कोई स्कूल नहीं गया, अरबी नहीं जानता, किसी मतलब से नहीं गया, मैं नहीं जानता। कहते तुम पढ़ सकते हो कोशिश करो। कहते नहीं मैं नहीं जानता। कहते बस मुझे ये दूसरी बार मेरा कहना कि मैं नहीं जानता, मुझे नहीं आता पढ़ने। एक मरतबा उन दो शख्स में से एक शख्स मेरे करीब आता है, अपनी उंगली को लेता है, मेरे दिल पर रखता है और फिशार देता है। कहते फिशार देता है और कहते आप पढ़ो। कहते मैं कैसे पढ़ो? तो कहते कि जिस तरह मैं पढ़ता हूं उस तरह पढ़ो, और एक आयत की तिलावत की। कहते अब जैसे मैंने पढ़ा उस तरह पढ़ो। काजिम करबलाई कहता मैंने उसी तरह पढ़ा, बस वो पढ़ना था कि एक मरतबा एक ऐसी कैफियत मुझ पर तारी होगी कि मैं बेहोश हो गया गिर गया। जब इफाका हुआ देखा तो बस वो हफ्ता तो बंद है, मगर वो दो शख्स नजर नहीं आते, मगर अब जो है वो कुछ चेंज हो गया। अब मैं जहां देख रहा हूं मैं पढ़ पा रहा हूं आयत कुरान, आयत कुरान पढ़ पा रहा, ऊपर देखा जो भी आयत मैं पढ़ रहा हूं और जो दर्शन दीवारों पर जो आयत लिखे पढ़ रहा हूं। एक मरतबा कुरान पास में परेशान हो गया, ये अचानक क्या हो गया, मैं कुछ पढ़ नहीं पा रहा था, अभी जानता ही नहीं अली बात क्या है, मैं समझ नहीं पा रहा, अभी कुरान पढ़ रहा हूं, कुरान उठाया अब फर फिर कुरान पढ़ जा रहे। मगर मसला ये कुरान पढ़ सकता और कोई चीज नहीं पढ़ सकता, उसके बाजू में जो है वो अरबी में कुछ लिखा हो वो नहीं पढ़ सकता, कुरान पढ़ सकता। अजीब सिलसिला, कुरान की ताकत दी गई, पूरा कुरान हिफ्ज़, आयतुल्लाह मराशी के पास, आयतुल्लाह जो है बुरुजर्दी के पास गए,
मुजाहिदीन ने कहा आप सूरह बकरा पीछे से पढ़िए, पीछे से पढ़ डाला। कुछ अफराद ने आयत कुरान को मुख्तलिफ सूरों से जमा किया, 20 मुतअद्दिद लफ्ज़ को 20 सूरों से निकाला, जमा कर दिया और मिक्स करने के लिए बीच में भाव डाल दिया। कहा ये कौन से सूरह से है, कौन सी आयत है। एक मरतबा कासिम करबलाई जो कंप्लीटली इलिटरेट, कंप्लीटली अनस्कूल्ड, पढ़ नहीं सकता था, एक मरतबा देखा कहा ये जुमला तो है, ये कोई आयत कुरान में नहीं मिलता है, ये लग रहा है कि तुमने किसी अल्फाज को जमा करके बनाया। ये जो पहला वर्ड है ना ये सूरह का, ये दूसरा वर्ड है ना वो सूरह का है, ये 19वां वर्ड है ना ये सूरह का है, ये 20वां वर्ड है ना वो सूरह का है, और बीच में बस आपने ऐसे ही भाव लगा दिया। तो किसी ने पूछा तो कैसे समझ सकता। और इम्तिहान लिया गया, आम अरबी को दिखाया गया, और आम अरबी में जो है कुरान के एक आध तो लफ्ज, एक आध तो आयत जो है वो बीच में शामिल कर दी गई। बताओ पढ़ो, अरबी नहीं पढ़ पा रहा था मगर कुरान की आयत पढ़ पा रहा था। कहते काजी ने करबला तुम मुझे बताओ, हमें बताओ कि हम अरबी को कुरान भी अरबी में है, कुरान पढ़ लेते हो मगर अरबी नहीं पढ़ पाते। बताओ कि कुरान अरबी में है लेकिन कुरान की अरबी पढ़ सकते, आम अरबी नहीं पढ़ सकते। मुझे बोले ही पूछो, मसला ये है कि जब मेरे सामने कुरान आता है और उसमें अल्फाज अरबी के दूसरे होते हैं, और उसमें अगर तुम कुरान के अल्फाज को शामिल कर दो, वो कुरान के अल्फाज नूरानी अंदाज में मेरे सामने शामिल हो जाते हैं, मेरे सामने जाहिर होते हैं, उसी के मैं समझ जाता हूँ ये कुरान है, बाकी सब कुरान नहीं। लेकिन नूरानी की बात कर रहा हूं, इंसानी जिस्म के इंसानी रूह की अगर जो आंखों का कोई खोल दे तो फिर तो वो इंसान जो है वो कुरान की नूरानी को समझ लेता। मगर ये आपने सुना कुरान की नूरानी, आइए अहले बैत को, अहले बैत को समझते कोई जुदागाना चीज है। अगर कुरान नूरानी है और कुरान की खिदमत नूर है तो अहले बैत की खिदमत क्या होगी। मैं कहूंगा मैं नहीं कहूंगा, फिर आप मेरे साथ कहेंगे कि भाई आप जो है बस अली अली और अहले बैत की जो है वो शान में बात करते रहते। आप भाई मुफातिहुल जिनान, मुफातिहुल जिनान में सबसे जामे ज़ियारत, ज़ियारत जामे, ज़ियारत जामे के बस कुछ 5-6 सेंटेंसेस के अंदर, 5-6 सेंटेंस के बाद ये जुमला आता है, खलकतुकुमुल्लाहु अनवारा, खुदा ने तुमको नूर से खल्क किया, खुदा ने तुमको नूर से खल्क किया। अब ये मजाजी ना समझिए कि खुदा का जो 10वां इमाम जो है जिसके तरफ से ये ज़ियारत जामे आई है वो मजाजी बात कर रहे हैं कि खुदा तुम्हें जो है इनको नूर से बनाना, यानी इनका मकाम वाला है। नहीं, बातें जिस तरह कुरान के लिए कहा गया नूर है, हकीकी तौर पर नूर है, हम देख नहीं सकते, उसी तरह की हर चीज तस्दी करती है, हम समझ नहीं सकते, इसी तरह अहले बैत का वजूद नूर है। आपको बताओ कितनी मुतअद्दिद रिवायतें रसूल खुदा के सिलसिले में, अना अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले खुदा ने जो खल्क किया मेरे नूर को खल्क किया, सबसे हर इमाम के लिए आ रहा है। मैं आपको मिसाल दे रहा हूं, शॉर्टकट करता था मैं, देखिए बहुत बहुत गुजर चुका है। अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहली चीज जो खुदा ने कायनात में खल्क की खुदा ने मुताल के बाद मेरा नूर था, ठीक है। ये तो रसूल की बात होगी, अली कहां गए, अना व अली मिन नूर वाहिद, मैं अली एक ही नूर से, वो जो पहला नूर था ना उसको जो है खुदा ने तकसीम किया, एक मैं बन गया एक अली बन गया। ठीक बात है, अली भी रसूल, रसूल भी नूर, अली भी नूर, अली रसूल कहते हैं अली मेरे नूर से, वो दो हो गया, फिर तो वो रिवाज है अलग अलग, फिर तो कहते वो दो पांच में पांच शहादा हुए, लेकिन कुरान की एक आयत पढ़ा, फिर उसकी तफसीर में छठे इमाम करते, कुरान की एक आयत है वो अर्श कर, इमाम जमाने का जिक्र हुआ, इमाम जमाने के हवाले से, पहला मासूम, दूसरा मासूम, चौथा मासूम। पहला मासूम ने कहा अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहली चीज जो खुदा ने खल की मेरा नूर। दूसरा मासूम कहता है, दूसरे मासूम के सिलसिले में, अना व अली मिन नूर वाहिद, हम दोनों एक ही नूर से बने, फर्क नहीं है कोई अली में और मुझ में। बार बार देखिए, यानी चौदहवां मासूम, ये आयत कुरान की, वो अशरकतिल अर्दो, वो अशरकतिल अर्दो बिन नूर रब्बिहा, कुरान में आयत है, कहते एक वक्त आएगा कि जमीन खुदा के अपने रब के नूर से जाग उठेगी, मुनावर हो जाएगी, इल्यूमिनेटेड हो जाएगी, वाशरकत अल-अर्दु बिनूर रब्बिहा, जमीन खुदा के नूर से, जमीन के रब के नूर से मुनावर हो जाएगी। रावी आता छठे इमाम सादिक आले मोहम्मद जाफर इब्न मोहम्मद अल सादिक अलैहि सलाम, छठे इमाम के पास आता है या अल्लाह रसूलुल्लाह, ये क्या बात हुई, अशरकत अल-अर्दु, जमीन पृथ्वी और जो भी जवान आपका है, ये जमीन अपने रब के नूर से मुनवर हो जाएगी, अशरकत मुनवर इल्यूमिनेटेड रेडिएंट, ये क्या मसला है, नहीं समझ सकोगे तुम, हम बताएंगे तुम्हें, ये इमाम जमाना के सिलसिले में।
ये आयत इमाम जमाना के सिलसिले में है, यानी जब इमाम जमाना आएंगे वो नूरानी शख्सियत जो आएंगी, यानी ऐसा होगा कि कोई जमीन जो है मुनव्वर हो गई खुदा के नूर से। पहला इमाम नूर, पहला मासूम नूर, दूसरा मासूम नूर, चहारदला मासूम नूर, और ये सिलसिला तो चलता रहा फातिमा के सिलसिले में, मगर मसाइल के मंजिल तक पहुंचना है ना, ये नूरानियत बतानी सिखाने रुकना है। हुसैन के अय्याम है, हुसैन का जिक्र होना, पहले का सुना, दूसरे का सुना, चहारदला का सुना, अब सुनिए, अब ये सुने इमाम हुसैन। इमाम हुसैन की पूरी जिंदगी तो है नूरानियत में, आप बताओ, मैं साबित कर दूंगा। मैं हुसैन की तमाम जिंदगी खिलकत इस दुनिया में वो बता रही है हर लम्हा कि ये शख्सियत नूरानी शख्सियत है। देखिए सैयदा फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आई, शहजादी के सिलसिले में कहां पे कि बाज़ जो है मदीने के लोग रहने वाले खवातीन मर्द एक मरतबा रसूल के पास जाते, बाज़ औक़ात या रसूल अल्लाह हम देखते कि अली के घर से मुतअद्दिद वक्त मुतअद्दिद जो है वो लाइट निकलती हुई नूर निकलता हुआ नजर आता है, मगरिब के वक्त जो है वो लाल करने से लाइट और नूर नजर आता है, दोपहर के वक्त सर्द होता है, सवेर के वक्त सवेर ये सफेद जो है वो नूर नजर आता है। माजरा क्या है, अपनी खवातीन को भेजो कि जिस वक्त वो नूर निकलता हो तो अली के घर पर जाके देखे। क्या कहा, खवातीन से कहो, अपनी इतनी औरतों से कहो जाए, आप कहो औरतों से कहो जाए। अब एक मतलब जब देखा कि नूर निकलता है कि औरतें गई, दरवाजा खटखटाया, अली ने दरवाजा खोला, क्या मसला है? रसूल ने कहा जब ये नूर देखो तो जरा अंदर घर में देख रहा हो क्या हो? अली ने कहा आओ। एक मरतबा घर में जाते देखा उजरे सैदा में सैयद मैदान में खड़ी हुआ, अल्लाह अकबर, उस सैयदा के जिस्म से नूर निकला। अभी सैयदा का नूर समझ लिए, अब सुनिए बात है, विलादत हुसैन है, क्योंकि हुसैन का यहां है, सुनिए नूरानी ना बात करो। ये कैफियत जहरा के नूर की, खलकतुम अल्लाह अनवार, खुदा ने तुमको नूर से खल किया, तुम्हारी खलकत नूर से, आदम की खलकत तीन से। देखिए मैं मतलब गया उस सज्दे शैतान के सज्दे का जिक्र क्यों किया, अब दो तस्बीह करिए, मैंने पहले ही कहा था पहली मजलिस में एक मजलिस में नहीं मिलेगा, मुतअद्दिद मजलिसों को जमा करिए फिर आपको पॉइंट्स मिलेगी, फिर जो है लिंक बनेगी, सिलसिला बनेगा, कड़ी बनेगी, फिर आपको जो है पूरी खेल मिलेगी। एक मरतबा जो है ये देखिए नूरानियत की बात, एक मरतबा अल्लाह का रसूल जो है फातिमा के घर पर आता, देखिए विलादत हुसैन की बात हो रही है, जैसे वारिद होता है एक मरतबा चेहरा देखा खुश हो गए, चेहरा देखा खुश हो गए, चेहरा देखा खुश हो गए, तो फातिमा कहती है कि बाबा आज बहुत खुश नजर आ रहे हैं। अब देखिए फातिमा पूछ रही है बाबा से क्या बहुत खुश नजर आ रहे, क्या बात है? कहते मैं फातिमा की नूरानी कैसे समझ चुके, लोगों मदीने वाले देख रहे हैं दूर, अब जब रसूल आते हैं रसूल ने देखा चेहरा देखा मुस्कुराव थे, फातिमा कहती बहुत खुश नजर आ रहे, क्या बात है? रसूल कहते रिवाज ने हदीस बिहार कहते फातिमा आज मैं तुम्हारे चेहरे पर एक ऐसा नूर देख रहा हूं जिससे मुझे यकीन है कि तुम्हारे बदन में हुसैन आ चुके, तुम्हारे बदन में हुसैन आ चुके हैं। अब आप सोचिए फातिमा का नूर, उसके नूर पर, उनके नूर पर एक ऐसा कैसी चीज वारिद हो चुकी कि रसूल खुदा देख चुके वो कैफियत नूरानियत फातिमा पर, एक नूर ऐसा आया कि जो इतना नुमाया हो गया कि जिसके जरिए से रसूल खुदा समझ चुके कि यहां एक और नूर ऐड हो चुका है। ये है नुतफे की हालत, ये है नुतफे की हालत। इसके बाद जो मरहला है मैं पूरा मरहला नहीं गया, एक तबीयुर रिवायत फातिमा ज़हरा की तबीयुर रिवायत, उस रिवायत में फातिमा ज़हरा शहजादी महीने महीने जैसे हुसैन बढ़ते जा रहे हैं, महीने महीने जो जो होता था नूरानी कैफियत वो जो है बयान करती है। तो जब पहला नुस्खा जब फैला कि रसूल खुदा आए मेरे चेहरे पर देखा, कहा अब तुम्हारे मुंह में इजाफा हो गया, ये साबित करता है कि तुम्हारे बदन में हुसैन आ चुके, नुतफा इनेताद हो चुका, ये जो है इब्तिदा। फिर तभी रिवाज कहते जब एक महीने का होता है हुसैन तो ये निशानियां होती है, दो महीने का होता है ये निशानियां देखती हूं, तीन महीने का होता है ये निशानियां देखती हूं, छह महीने तक मैं आपको ले जाऊं,
छठे महीने में फिर इमाम शहजादी कहती है, रिवाज शहजादी खुद बयान कर रही है, लेकिन शहजादी की रिवाज बयान करने से पहले एक चीज बयान करो, ये नूरानियत जो है ना, जो अल्लाह ने अल्लाह के रसूल ने कहा अब्दुल नमा खालिक अल्लाह नूरी, सबसे पहली चीज खुदा ने खल्क की मेरे नूर को, ये नूर की कैफियत आप जानते क्या है, ये नूर की कैफियत समझ लीजिए, फिर मैं आपको दो हदीस रसूल सुनाऊंगा, आप जो है बचपन से सुनते आ रहे हैं, आज तस्बीह करना है मुझे, आज तस्बीह करना है, लेकिन आप बंद करके जो है, आप बंद करके जो है हमें दीन को नहीं समझना, समझते नहीं समझना, रसूल के लिए कहा है उम्मुल मोमिनीन आयशा के रिवायत, कहते रसूल रात के वक्त जब जब कभी मेरे हुजरे में आते थे, जब कभी मेरे हुजरे में आते थे, और जो है वहां भी जो है शमा जो है बहुत वीक होती थी, कहते रात को सोने सोते वक्त घर बंद कर देती थी, अब अंधेरा हो चुका उस वक्त, ऐसी हालत में कभी कभी ऐसा हुआ है कि कुछ मैं सी रही थी, रसूल आए, सोने का वक्त हुआ, चिरागों को खामोश कर दिया, सोने जा रहे हैं, मगर कपड़े को जो है मैं रखने गई, मेरे हाथ से जो है वो सुई गिर गई, हाथ से सुई गिर गई, नीडल फेल डाउन, सुई गिर गई, क्योंकि जब भी ऐसे होता था मुझे क्षमा जलाने की जरूरत नहीं पड़ती थी, क्योंकि रात की तारीकी में अल्लाह के रसूल के चेहरे से ऐसा नूर साते होता था कि नूर की रोशनी में मैं जो सुई को उठा लेती थी, ये अल्लाह के रसूल की कैफियत, स्पार्क करके रखिए इसको, स्पार्क की छोड़ना बहुत काम आएगा, अब जो है शहजादी कहे पहले महीने में जो है मैंने ये देखा, दूसरा महीना जब हुसैन का हुआ तो ये तब्दीली आई, तीसरा महीना ये हुआ तो ये हुआ, चौथे महीने में तहलील और तकदीस की आवाज आने लगी मेरे बातन से, मैं कहूं सुभान अल्लाह तो मेरे साथ है सुभान अल्लाह, मैं कहूं अल्हम्दुलिल्लाह तो मेरे बातन से कहे सुभान अल्लाह, अब वो डिटेल मुझे नहीं जाना वरना तो है फिर दो मरते सो जाए, एक मरतबा कहती जब छठा महीना आए लम्मा सा, सिरे में बाज होगा जो है अभी अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूं, क्या आप समझ सके ये स्टोरीज नहीं बनाया, ये अल्फाज है लम्मा सारत सित्ता, जब ये जनीन ये बच्चा मेरे बदन में शीशमाह का हुआ, फिर शहजादी कहती है छह महीने का जब हुसैन हुआ ना, उस वक्त से लेकर जब तक मुतवल्लिद हुआ हुए हुसैन, जब भी मुझे कोई चीज रात को जरूरत पड़ती मैं कभी क्षमा नहीं जलाती, बदन से इतना नूर निकलता कि उस नूर की रोशनी में मैं सब काम कर लेता। अब ये देखिए ये हुसैन है वहां रसूल है, अब आप समझिए कि जब बचपन से हम सुनते आते हैं, अब बचपन से सुनते आते हैं अल हुसैन मन्नी वो अना मिन अल हुसैन, ये मतलब है, बाज औकात हम कहते हैं कि हम रसूल हुसैन रसूल से है, रसूल हुसैन से है, मगर उसकी कैरेक्टरिस्टिक उसकी डिटेल्स क्या है, देखिए नूरानियत के हिसाब से रसूल के चेहरे से इतना नूर कि रात की तारीख में चीज नजर आ जाए, हुसैन के चेहरे से इतना नूर कि रात की तारीख में नजर आ जाए, अल हुसैन मन्नी व अना मिन अल हुसैन, आप समझ चुके, और इस मोहम्मद वाले मोहम्मद एक और जुमला, ये बात होगा जब आप देख रहे हैं ना कि हुसैन की नूरानी कैफियत, अब आप समझ में आ गया कि जो जुमला आप सुनते हैं इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा, इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा, हुसैन जो है वो हिदायत का चिरागा है, क्यों कहा मिसबाह, क्यों और कोई लफ्ज नहीं कहा, देखिए रसूल जो कहता अपने मन की बात नहीं कहता, हकायक को बयान करता है, सच्चाई को बयान करता है, शख्सियत नूरानी हुसैन इस तरह है कि ताबीर करना ही था मिसबाह से, ताबीर करना ही था शमा से, ये चिराग है हिदायत का, ये चिराग है मजाजी इस्तेमाल नहीं हुआ, नूरानी कैफियत को देख के जो है वो चिराग का इस्तेमाल किया गया, मगर इस्तेमाल तो हो चुका, लेकिन जो लोग अंधे होते हैं ना तो फिर जो है वो नूरानियत को देख नहीं सकते, जो अंधे होते हैं ये अहले बैत की कदर नहीं कर सकते, और मसला ये है कि ये अफराद ऐसे है कि इनकी तो बात छोड़िए, इनके घर में जो नाबालिग बच्चे भी हैं ना वो ऐसे तरबियत याफ्ता है कि उनसे अगर तो पूछा जाए कि तुम्हारे नजदीक मौत कैसी है तो वही तारीख जुमला आता है अहला मिन अल असल, शहद से ज्यादा शीरीन, ये वाकई जनाबे कासिम का पुरसा देना है ना, पुरसा देना है फरवा, वाकया कब शुरू हुआ, अब देखिए जल्दी जल्दी करना, एक मंजिल तक पहुंचानी, मसाइल की मंजिल है ना, कासिम जो है
वो जब बहुत छोटे थे ना तब हुसैन जो है दुनिया से गए। वो वाकत आपने सुना कि जाते वक्त उस हसन कासिम बहुत ही छोटे थे, जहर दगा से हसन जो है शहीद करने में आया, मगर जाने से पहले फरवा को बोला कि आओ मैं तुम्हें कुछ एक तहरीर लिख के देता हूं, तावीज उसको खोलना नहीं, उस वक्त खोलना कि जब बहुत बड़ी मुसीबत आन पड़े, कहकर जो है वो कासिम के हाथ पर बांध दिया। बस जो है हुसैन हसन शहीद हो गए, वाकया गुजरता गया। फिर वो रात आई जिसको कहा जाता है शब आशूर, और फिर रोज आशूर। रोज आशूर में एक मरतबा जब जंग छिड़ी तो एक मरतबा बार बार जो है वो कासिम अपने चचा के पास जाते थे, चचा मुझे मरने की इजाजत दी, मगर हर बार जो है हुसैन एक ही जुमला था, हर बार एक ही जुमला कहे कासिम मैं तुम्हें जाने नहीं दे सकता, क्योंकि तुम तो मेरे भैया की आखिरी निशान हो, मेरा भैया मेरे साथ ना रहा, मगर तो है मैं तुम्हें जाने नहीं दे सकता। बार बार इजाजत मांगने जाते, लौटते मायूस होकर बैठ जाते। यहां तक कि ऐसा वक्त आया कि एक मरतबा अकबर का लाशा गया और मोहम्मद का लाशा आए। अब जो है जब मां आती है देखा कि कासिम बैठा, एक मरतबा तिलमिला उठी, ए कासिम बस वही जुमला जो शहजादी जैनब ने कहा था, क्या शहजादी जैनब के सैयदा के सामने जो है मुझे रुस्वा करना चाहते हो, कब कब मरने के लिए कब जाओगे। एक मरतबा हाथों को जोड़ा, अम्मा बड़ी इल्तमास कर रहे, मगर चचा जो है वो इजाजत नहीं देते। एक मरतबा अम्मा ने कहा सिफारिश, अरे वो तावीज तो है ना कि बाबा ने कहा था कि अगर बहुत बड़ी मुश्किल आ जाए, अरे आज से बड़ी मुश्किल क्या कि नंगे आधा में जो है वो हुसैन का लाल गिर गया, और गिर गया हो और उसकी मदद के लिए करना है हमें, एक मरतबा तावीज को खोल। तावीज को खोला, क्या देखा, लिखा था एदा कान यौम आशूरा, ए बेटा हसन जब अगर एक वक्त आए कि जब तुम अपने आप को आशूर के दिन पाओ करबल की जमीन में, तो इतनी बार जो है अपने चचा के पास जाना, यहां तक इजाजत दे दे। अब ये बाबा की तहरीर देखी, अब जो है कासिम बड़ा खुश हुए, एक मरतबा दौड़ते हुए खैमे हुसैन में गए। अब खैमे हुसैन में आए बहुत खुश है, हुसैन ने देखा परेशान ये क्या मसला है, दौड़ते हुए आए कासिम और कहने लगे ए चचा अब तो इजाजत देनी होगी, अब तो इजाजत देनी होगी। एक मरतबा हुसैन ने कहा बताओ क्या है, कहता बाबा की तहरीर है, अरे जैसा हसन का खत देखा, अरे देखा भैया का खत, अरे मदीना याद आ गया, अरे बचपन में खेला करते थे, अरे साथ में जो है नाना रसूल खुदा उठाया करते थे, अरे बाज औकात नाका बनते थे हम दोनों खेलते थे, पूरा मदीने का मंजर याद आया। रिवायत के जुमले, एक मरतबा खत को लिया, आंखों से लगाया, सर से लगाया, फिर कहा कासिम बेटा जरा यहाँ आना। एक मरतबा चचा भतीजे इस तरह लिपट कर मिल गए और इतना रोया, ये रिवायत के जुमले, इतना दोनों रोए कि वशेया अलैहिमा, दोनों जो है कशी कारी हो गई और बेहोश जमीन पर गिर गए। अरे मुझे किसी और मकाम पर नहीं मिलता कि हुसैन जो है कभी करबला में बेहोश हो गए, मगर दोनों बेहोशी की हालत में जमीन पर पड़े हैं। जब कोई बेहोश होता है तो जो है पानी से इफाका होता है, मगर सात मुहर्रम की दूसरी तारीख की उन्होंने मुनासिबत पता है क्या है, अरे ये वो तारीख है कि बच्चों की आवाज हाय प्यास बुलंद हुई थी, आदमी से बुलंद हुई थी, एक मरतबा पानी तो न था, शायद जैनब के अश्क होंगे, शायद अब्बास के अश्क होंगे। एक मरतबा हुसैन उठते हैं, इफाका हुआ, कासिम को लिया, कहा बहन जरा उस संदूक, उस स्टोरेज के खेमे से जरा संदूक को ले आना। संदूक आए, एक मरतबा संदूक को खोला, अरे अमामा आए हसन को निकाला, अब आए हसन को निकाला, सर पर बैठाया, घोड़े पर बैठाया, कहा बेटा खुदा हाफिज। एक मरतबा हसन जो है वो मख्तल में जो है लड़ने गए, अरे एक मरतबा कईयों को फिनार किया, मगर अब जो है एक शकी आता है सर पर वार करता है। एक मरतबा जो है कासिम जो है वो संभल ना पाए, जमीन पर गिरे, जैसे जमीन पर गिरे एक मरतबा पुकारा ए चचा अदरिकनी, अरे जैसे अदरिकनी की आवाज आई हुसैन खड़े हुए, अब्बास ने कहा ए अब्बास मेरे के भतीजे को मदद करनी है आओ मेरे साथ। एक मरतबा दौड़े वो यक्ष शकी जो था जिसने कासिम के सर पर वार किया था, एक मरतबा वार करते हैं, एक हाथ
को कलम किया, अरे वो पुकार उठा, अरे मेरी मदद करो, बस उसका पुकारना, यहाँ की फौज वहां, वहां की फौज यहाँ, कासिम जमीन है करबला पर, अरे जब भी घोड़ों के टापे आते, ए चचा, ए चचा, ए चचा, एक मर्तबा रिवाज करती है, इस तरह हुसैन दौड़े थे जैसे कि एक बाज कोई शिकारी की तरफ दौड़ता है। जब एक मर्तबा पहुंचे, जब धूल जो है खाक बैठी, अब क्या देखा, अरे गुलबदन कासिम, जिस्म पे टापों के निशान, अरे 13 साल का बच्चा, एक मर्तबा लाशे को उठाया, खैमे के पास ले गए, खैमे के अंदर रखा, एक मर्तबा रखने के बाद पीछे हटते हैं, अरे माँ आती है, अपने गुलबदन कासिम को देखा, एक जुमला कहा, अरे ये टापों के निशान Yeah.